आज के वीडियो में छाती और गले में जमे हुए कफ की समस्या से छुटकारा पाने के लिए 4 ऐसे घरेलू उपचार के बारे में जानेंगे। नमस्कार, मैं हूं प्रिया शाह और आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूं मेरे इस YouTube चैनल पे। सबसे पहला उपचार, अदरक और शहद। 100 ग्राम जितना अदरक को पीस लीजिए और उसमें 2 से 3 चम्मच शहद मिक्स करके पेस्ट रेडी कीजिए। इस पेस्ट को दिन में 2 बार 2-2 चम्मच खाइए। दूसरा उपाय 3 से 4 ताजे गाजर लेके उसका रस निकाल दीजिए। उस जूस में पानी और 2 से 3 चम्मच शहद ऐड करके तीनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ले। इस जूस को दिन में 2 से 3 बार पीने से कफ आसानी से निकलना शुरू हो जाएगा। तीसरा उपचार, 1 कप पानी लीजिए, उसे अच्छे से उबाल लीजिए। उबालने के बाद उसमें 3 नींबू का रस निचोड़ दीजिए, आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर और चुटकी भर नमक मिला के अच्छे से मिक्स कर दीजिए। इसका सेवन करने से कफ की समस्या से छुटकारा मिल सकता है। चौथा उपचार है हल्दी का। 1 गिलास गरम दूध में हल्दी और आधी चम्मच काली मिर्च का पाउडर मिक्स कर लो और उसमें 1 चम्मच शहद ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स कर लो और इसको पीने से छाती और गले में जमा हुआ कफ आसानी से निकल जाएगा और आपको आराम मिलेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, यूज़फुल लगता है तो इसे शेयर कर दीजिए और अगर आपने मेरी चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ वाला बेल आइकन दबा दीजिए। जैसे ही आप बेल आइकन दबाएंगे उसमें ऑल के ऊपर क्लिक कर दीजिए ताकि आपको मेरी हर नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे।